बड़ धरणर कप सिरप रैकेट रही पर्दाफाश 5100 बोतल कप सिरप जबत करिछि बरईपाली पुलिस। दर्शक छोट मोट आकार नुहे 5100 बोतल कप सिरप बरईपाली पुलिस जबत करिछि। मामलें 20 अभियुक्त बंधा कटकू संबलपुर चोरा चालाण बेले ये बड़ रैकेट धरा पड़ा। गोटे कार और पिकअप भ्यान रे चालाण होता कप सिरप। अभियुक्तों ठारू 40,000 टंका जबत होइछि। रैकेट पछरे आउ किए से नहीं खोलताड़ भी चली पुलिस। तो ये बस्तारे बंधाई रखाई आपण मान देखुं 5100 बोतल कप सिरप ये गोटे बड़ धरणर रैकेट जार पर्दाफाश संबलपुर रे वर्तमान समय होइछि। अधिक सूचना नबा हम सहित ब्यूरो चीफ संजय जेना जोड़ी। संजय निकट रे कोल्ड ड्रिंक को लेकर बड़ गोटे चर्चा होता कारण बहुत पिला कप सिरप छोट छोट पिला खाइला पर मृत्यु होता परवर्ती समय जना पड़ा ओडिशा विशेष ना किंतु पश्चिम ओडिशा रे किछि सप्लायर कथा सामना को आसला। एबे जो कप सिरप जबत होइछि ये बेआईन किभଳି भाबरे केतबळे आ केमिति चढ़ौ होला 5100 किछि गोटे छोट अमाउंट नुहे। देखो संबलपुर और पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप होची अन्यतम निशा सेवन एक निशा उपादान बा जेनेराली प्रकृत रे कप सिरप रो तार कप सिरप रो व्यवहार होता है काश रोगर निदान पाई किंतु कोडिन मिशा कप सिरप ताहा ही स्वास्थ्य पक्षे हानिकारक जहाँकि निशा होता है और मात्राधिक तार कंजप्शन निशाग्रस्त कराई। तेणु जो सिरप पीले जो सिरप डाक्तर प्रेस्क्राइब मात्रा जदि आप सेवन करेंगे काश दूर करता है किंतु कोडिन मिशा कप सिरप निशाग्रस्त करता है और जेहेतु से स्मेल हुए ना अन्य मादक द्रव्य मद बा अन्य कौन द्रव्य भली तेणु आपको जो मैंने निशाड़ी माने से अति सहज एक निशार माध्यम बोली भावी था यार युववर्ग ठू आरंभ करके वयस्क पर्यंत समस्त कप सिरप व्यवहार करते जो चेन रही केतबेले वेस्ट बेंगल आसता है केतबेले कटक आसी थाए जो मैंने होलसेलर अच्छा परचेजर से किणिकी एठारे आणिकी बिकी था। एसपी चैम्बर मु अच्छी किस पूर्व बर्तमान एसपी सांबादिक सम्मेलन सूचना देते ये हूँ से टंका और 5टी मोबाइल जबत कराई आईफोन अच्छी 40,000 टंका जबत कराई 5100 बोतल कप सिरप जबत कराई। ये कौटला छोटे बड़ कथा एक कल 20 जन को गिरफ्त कराई। जो कप सिरप ये आसूला कटकू संबलपुर को आसला एसपी एक सूचना देती जो मानक संपत्ति रही जो मैंने फाइनान्स करते संपत्ति को बाज्याप्त कर संपत्ति को सील करिया प्रोसेस आरंभ करा कारण जो माने एभली बेआईन काम करके संपत्ति आहरण करिसंती संपत्ति छुड़ा करसंती सेमानक विरुद्ध रे केवल आईनगत कार्य ता नुहे बेआईन काम करी जो माने संपत्ति कबईचंती से संपत्ति को सीज करा बोली जहाँ कि पूर्व सांबादिक सम्मेलन रे एसपी सूचना देउथले एवं एककालीन 5100 बोतल कप सिरप जबत हवा एवं 20 जन अभियुक्त 20 जन अभियुक्त रही से गिरफ हवा ये निश्चित संबलपुर पुलिस एक बड़ उपलब्धि। बर्तमान आप जानते पार्वण ऋतु चली आगू काली पूजा अच्छी तार सुजोग नहीं कि जो रही सप्लायर मैंने चाहूले या डिस्ट्रीब्यूट करने मुख्यतः 5 जन रही सप्लायर अन्य जो रही रिसीभर अर्थात छोट छोट बेपारी से आणिकी विभिन्न पड़ा साही गली कंदी सेटा नहीं बिकी था अधिक मुनाफा कमे था समय जेहेतु पार्वण ऋतु पीला निशा हुए ये सहित ये 20 अभियुक्तों को वर्तमान बंधा ये गोटे छोट घटना नुहे। दर्शक बंधु जो गोटे आम कहीपर बड़ रैकेट जमी संजय कहते कप सिरप जदि काश हुए तार व्यवहार कराए डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन ने किंतु कप सिरप को अनेक लोक व्यवहार आज पीढ़ी निशा कर किसी निर्दिष्ट कप सिरप को व्यवहार आसीगला पूजा ऑफर राज इलेक्ट्रॉनिक्स रे सबठु कम दाम रे पांथु आपनकर फेवरेट इलेक्ट्रॉनिक्स अप टू 47% डिस्काउंट सहित कैशबैक पांथु अप टू 20,000 रुपीस। Buy one get 3 offer free. TNC apply.